छोटा सा सुराख है, चिड़िया का बच्चा, वो उसमें गिर जाता है। एक शख्स देखता है कि चिड़िया का बच्चा नीचे गिरा हुआ है। अब ये बाहर बैठा हुआ कह रहा है, अरे बच्चे का क्या बनेगा, तो मर जाएगा इतना सा छोटा। उसने मिट्टी ली, मिट्टी लेता है और मिट्टी डाल रहा है, जो मिट्टी में गिर गया था ये ऊपर आ रहा है, जो बच्चे को निकालकर बच्चे को आजाद कर देता है। इससे बच्चे की जान बचाए छोटे से परिंदे की। अच्छी अक्ल होगी, अच्छे काम करेंगे, कि हमारी अक्ल हमारी अच्छी काम में रहनुमाई करती है।